जहां जहां गेट कीपिंग होती है वहां वहां आज की जो जनरेशन है वो थोड़ा उसको पसंद नहीं करती है। वी ऑलवेज कॉल आउट पीपल हु आर गेट कीपिंग। तो आपको लगता है कि हमारा क्लासिकल म्यूजिक सीखने का जो तरीका है, ये जो घराना सिस्टम है, जो एक यू नो हाउ द वर्बली और ओरली हाउ वन पर्सन टीचेस अ बंच ऑफ स्टूडेंट्स एंड देन दो स्टूडेंट्स विल गो एंड इट टेक्स जनरेशंस टू टेक टू होन वन सेट ऑफ म्यूजिशियंस इन दैट, इट्स अ स्लो प्रोसेस। वो बीरबल की खिचड़ी की तरह धीरे धीरे पकता है घरानों के अंदर क्लासिकल म्यूजिक। क्या आपको लगता है उसकी क्या सिग्निफिकेंस है, उसका क्या रोल है, और क्या वो आज के वक्त में, आज के समय में, या तो आप यही सही है, ऐसे ही होना चाहिए, या फिर ये बताइए कि आपको क्या लगता है अगर वो इवॉल्व हो तो व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप ऑफ इवोल्यूशन फॉर क्लासिकल घराना। एंड ऑल्सो आई वॉन्ट टू हैव अ लिटिल इनपुट अबाउट योर ओन ट्रेनिंग एंड योर ओन घराना, क्योंकि आप सेनिया मैयर घराना से बिलोंग करते हैं, तो जरा उसके बारे में भी थोड़ा बताइएगा। जी देखिए, ये जहां तक घराना का सवाल है, आई विल स्प्लिट योर क्वेश्चन इनटू पार्ट्स। एक तो पहली बात तो ये है कि गेट कीपिंग, सी बाय आवर वेरी नेचर वी आर टेरिटोरियल, ऑल ऑफ अस, वी ऑलवेज लाइक टू मार्क आवर बाउंड्रीज। भाई ये मेरा है, ये मेरा घर है, ये हमारा बिल्डिंग है। बिल्डिंग के अंदर भी देखो आप, सोसाइटी बनता है, उसके अंदर भी पांच लोग आ जाते हैं, उसमें से एक बंदा बोलता है कि नहीं नहीं बाहर के लोगों को वेलकम करो, कोई बोलता है नहीं हमारे टेनिस कोर्ट पे सिर्फ हमारे बिल्डिंग वाले ही खेलेंगे, जो भी ऑल दिस थिंग, द टेरिटोरियलिज्म इज पार्ट ऑफ आवर नेचर, पार्ट ऑफ अ सिस्टम दैट वी लिव इन। इट्स इनग्रेन्ड इनटू अस, टेरिटोरी, बीइंग टेरिटोरियल इज इनग्रेन्ड इनटू अस। नाउ एज यू करेक्टली सेड, अभी मॉडर्न यू नो लाइफ, it's a much more global world and things have opened up. अभी मैं इधर बैठ के अब वीडियो कॉल पे जैसे आपके साथ बात कर रहा हूँ, आप शायद I don't know which city you are in right now, but you could be literally anywhere in the world. You are in Mumbai. Well, you are in different. I get the point. So the point is, it's a global world. मैं म्यूजिक सुन रहा हूँ, वेनेजुएला का म्यूजिक इधर बैठ के सुन रहा हूँ, कोई बना रहा है वीडियो लाइव देख रहा हूँ, so it's you know the world has opened up. The concept of the gharana was in our system basically based on geography. Jaise Lucknow gharana. Lucknow mein kisi ustad ne gharana ki sthapna ki thi. Unke jitne students hai. And then three generations. They say that it takes three generations. And it was also very much based on heredity. My belief system is that in just like if you look at the Vedas also, if you look at the caste system was also not meant to be a bad thing. It was just a segregation based on profession. It was like, main ye kaam karta hu, tum ye kaam karte ho. But now we human beings, we get into hierarchy. Ki nahin, main ye kaam karta hu, toh main thoda. So similarly, this whole concept of nepotism is a convoluted system. The concept of heredity, you know, was there. Even abhi bhi film industry mein hai, you know, it's natural. Agar main musician hu, toh main apne bete ko music sikhaunga. Ye natural hai. And it is also natural for anywhere in the animal kingdom, you see the lion feeding their own cubs. Aisa toh nahi ki main kisi dusre ke bacche ko jaake khana khilaunga. Ye natural nahi hai. These are things. Now, with the civilization progressing, we are learning. Having said that, Purbayanji, that is true for your personal properties, personal things, personally, jo aapne khud arjit kiya hai, un sab cheezon ke liye wo theek hai. But music, art, kala, vigyan, gyan, ye sari cheeze to ek public dharohar hoti hai na. Ye sabke saath share honi chahiye, ye sabko easily accessible honi chahiye. Aisi ek argument log zarur dena chahiye. Bilkul. To main udhar hi aa raha tha. That's what I was saying. Is as our civilization has progressed, we have realized that not only culture, not only music, not only arts, sharing, aap kisi ke saath share karoge to apna bhi badhega. Why, what is the concept of equity? Why are 10 people buying equity in one thing? It's you are sharing wealth, you are sharing profits, you are sharing losses. That's the concept of equity. So the concept of equity is a very evolved thing in our, but andar to hai na, that whole primal need to be territorial or whatever. So this whole gharana system became a very hereditary system, and it was established as three generations of established well-known performers. But those three generations were not necessarily me, my son, or my daughter, and my daughter's son, or my son's daughter. Aisa nahi tha. Three generations means three literal generations of students. It could be aapke shagird, unke shagird, and it could be like that.
बट इट इज नाउ बीन इंटरप्रेटेड इट इज इट समटाइम्स इट टेंड्स टू बिकम सो एज आई सेड मेरा बताने का मतलब ये नहीं था कि आई एम कंडोनिंग द यू नो नेपोटिज्म दैट एग्जिस्ट आई एम जस्ट सेइंग दैट इट्स बेसिक टू ह्यूमन नेचर हो ही जाती है एनीवे सो द घराना थे सिस्टम वाज बेस्ड ऑन ज्योग्राफी की जो लखनऊ में था उनका घराना जो उस्ताद थे फलाने इधर अभी क्या है अभी दिस थिंग्स आर अंडरगोइंग सम चेंज नाउ द नेम्स एंड द नोमेनक्लेचर हैज ऑलरेडी बीन मेड फरुखाबाद तबले का फेमस घराना दिल्ली पंजाब दिल्ली तो खैर अभी भी है दिल्ली में रहने वाले अभी बहुत सारे लोग हैं बॉम्बे में रहते हैं दिल्ली घराने के बजाते हाँ जाहिर है बिकॉज उस्ताद उनके उस्ताद दिल्ली में हैं सो द थिंग इज बट बहुत सारे घराना हमारे बॉलीवुड में यहाँ पे तो एक डिज्नी घराना भी है क्योंकि हम सारे डिज्नी के गाने हिंदी में डब करते हैं तो हम जितने भी सिंगर्स और हम लोग आपस में मिलते हैं हम लोग बोलते हैं अच्छा तुम भी डिज्नी घराने के हो आ जाओ बट सी अभी नाउ द थिंग इज एन ऑर्गेनाइजेशन लाइक IPRS और व्हेन यू गेट इनटू म्यूजिक पब्लिशिंग एंड व्हेन यू गेट इनटू राइट्स एंड रॉयल्टीज दैट्स द ब्यूटी ऑफ इट कि वो घराने डिज्नी घराने का जो राइट्स है जो है तो मान लीजिए मेरा घराना है मेरा कॉम्पोजिशन है तो कम से कम उसके ऊपर आप कोई और यूज करे जरूर यूज करे इट्स द कॉन्सेप्ट ऑफ शेयरिंग मैंने कोई बंदिश बनाया है तो कोई और बजाए तो आई फील ग्रेट बट बजाते वक्त कम से कम मुझे एक्नॉलेज करे इफ देयर इज अ सर्टेन यू नो रेवेन्यू सिस्टम देन आई शुड बिकम पार्ट ऑफ दैट रेवेन्यू सिस्टम तो दीस थिंग्स आर कमिंग इनटू द घराना सिस्टम एंड दे शुड मुझे तो लगता है बल्कि बंदिशों पे भी रॉयल्टी लगाया जाना चाहिए ऐसा नहीं कि क्लासिकल है मतलब रॉयल्टी फ्री है ऐसा नहीं होना चाहिए बिकॉज मैंने एक कॉम्पोजिशन बनाया है बंदिश बनाया है कंपोज किया है वो बंदिश कोई और जाके परफॉर्म करेगा कहीं और पे तो मेरा रॉयल्टी आना चाहिए इफ इट्स अ सॉन्ग इफ इट्स अ बॉलीवुड सॉन्ग मेरे पास रॉयल्टी उनके पास कंपोजर के पास रॉयल्टी सो मेरे पास आना चाहिए सो दीज आर थिंग्स वी आर गेटिंग इनटू या एंड सो द घराना सिस्टम इज आल्सो इवॉल्विंग IPRS आल्सो वी आर वेरी एक्टिवली ट्राइंग टू डॉक्यूमेंट व्हाट वी कैन एंड व्हाट इज अवेलेबल टू अस एंड वी आर ट्राइंग टू systems ji ji we are trying to create systems that what jo aap bol rahe ho wo in future in very near future wo ho jana chahiye bilkul aur dekhiye abhi ho kya raha hai ye classical naam ka jo tag hai na now this is answering a lot of questions you know and actually my interaction with you has been very enlightening for myself also because this question of genre is addressed very nicely because aap classical bol ke usko ek gray zone mein dal dete ho but if I am a classical artist tomorrow I am going to release an album मान लीजिए उसमें क्लासिकली नंबर है उसको फिर सॉन्ग करके अल्टरनेटिव जॉनर में डाल दिया वो एप्पल आईट्यून्स में गया किसी हॉलीवुड प्रोड्यूसर को पसंद आया बोला भाई ये अपना मूवी में यूज करना है तुरंत इफ आई एम साइंड टू अ पब्लिशिंग हाउस लाइक आई एम साइंड टू अतुल चुड़ामणि जी वो टर्न की यू नो दे विल गो एंड कलेक्ट सो इट्स अ क्लासिकल बंदिश ओनली बट बिकॉज इट इज कमिंग अंडर द सिस्टम इट इज एक्चुअली सो दिस इज हाउ घराना इज गोइंग टू बिकम दिस इज द मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ घराना